नमस्कार, अंजुज आयुर्वेदा टिप्स में आपका स्वागत है। आज हम आपको भयंकर खांसी से छुटकारा पाने के लिए एक सरल व अनुभवी प्रयोग बताने जा रहे हैं। चाहे कैसी भी खांसी हो, सूखी खांसी, बलगम वाली खांसी या गला सहराने वाली खांसी, कोई भी खांसी हो, इसके लिए यह नुस्खा ज़बरदस्त काम करता है। तो आइए वह प्रयोग जानते हैं। इसके लिए आपको 1 चम्मच घी, इसी चम्मच का 1 चम्मच आटा, 1 चम्मच हल्दी और ये गुड़, देखिए इतना बड़ा ये गुड़ आपको लेना है। इन सबको 1 गिलास पानी और इस कटोरे में डाल के और ये सारी सामग्री इसमें डाल देनी है। गैस पे उबलने के लिए रख देना है। ऐसे इसको 20 मिनट तक उबालना है, पूरा अच्छे से धीमी आंच पे इसको 20 मिनट तक उबाल लेने हैं। देखिए ये 20 मिनट उबलने के बाद ऐसा हो गया है। इसके बाद इसमें और 1-2 चम्मच घी डाल लें। बस आपका हल्दी गुड़ वाला काढ़ा तैयार हो गया। इसे रात को सोने से पहले इसको चाय की तरह गरम गरम फूंक फूंक कर पी लेना है और इसके बाद पानी बिल्कुल भी नहीं पीना है। फिर सीधे सो जाना है, यानी सोने के ठीक पहले पीना है। ऐसा 3 दिन केवल रात को सोने से पहले पीने पर खांसी धीरे धीरे पूरी तरह खत्म हो जाती है। मेरी मम्मी ने बचपन में हमें यह पिलाया है। कृपया भयंकर खांसी से छुटकारा पाने के लिए आप इसे एक बार जरूर आजमाएं। धन्यवाद।